तो हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। तो आज गाइस हम लोग पिज़्ज़ा खाने जा रहे हैं। तो आज हम लोग बहुत एक्साइटेड हैं। आज हम लोग तकरीबन कोई इटालियन के पास, पिज़्ज़ा हाउस के पास जा रहे हैं। देखते हैं अगर पिज़्ज़ा हाउस में डील्स हैं। हम लोग पहले जाएंगे सिसके, वहाँ से आके फिर हम लोग चलेंगे होम गाइस। तो आज का व्लॉग मेरा यही तक होगा, क्योंकि हम लोग पहले बर्गर खाएंगे, पिज़्ज़ा खाएंगे, मौज करेंगे और अभी आपको कॉन्टेंट करवाते हैं हादी भाई से। तो गाइस मेरा खुद का चैनल है एक ना, हादी प्रो 123 हादी। तो नए चैनल की भी अनाउंसमेंट होगी है गाइस, उस पर भी आपका फुल सपोर्ट होना चाहिए। फुल सपोर्ट के साथ आप हम लोगों को ताकत दे, हम लोग 1 मिलियन तक कर जाएं, पहला सिल्वर प्ले बटन मिले यार। बस हम लोग यही चाहते हैं। फ्री फायर बहुत खेलते हैं भाई, हम लोग फ्री फायर है। हम लोगों का नया बंदा, सुनो, हम लोगों का नया बंदा भी है, वजदान खान। हमारी शायरी सुनो। रानी बेटी महल में, राजा बेटा घोड़े पे, फ्री फायर वाले हमारे दिल में, पबजी बेटा मेरे लौड़े पे। हो क्या शायरी सुना दी यार। तो आपसे हम लोग मिलते हैं 5-6 मिनट बाद, क्योंकि इस टाइम रोड है यार, आप लोगों को पता है हालात खराब चल रहे हैं। मोबाइल शार्ट हो सकते हैं, मोबाइल वही शार्ट हो सकते हैं। इसी वजह से आपसे 5 मिनट बाद सिसके पे मिलते हैं। अल्लाह। तो हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब। तो गाइस आज का व्लॉग है। पहले तो हम लोग ने सोचा था कि सिसके की तरफ जाएंगे। तो गाइस हम लोगों ने पहले सोचा था कि हम लोग सिसके की तरफ जाएंगे, लेकिन हमारा दिल किया कि हम लोग तिक्के चिक्के का कुछ चटपटा खाए, तो हम लोग आ गए अगवान सीकर कबाब। गाइस ऐसा इनका टेस्ट है कि कोयटा के आप दीवाने हो जाओगे। एक दफ़ा हो अगवान सीख कोयटा तोगी रोड के थोड़ा सा आगे आएगा, मोड़ पे चौक पे सामने आपको ये दुकान मिल जाएगी। ये दोनों गुस्सा कर रहे हैं, देखे इनकी शक्लें देखे। ये हमारा कराची से आया दोस्त है गाइस, कज़न है हम लोगों, कराची से है। का बेटा है अयान को। तो अयान टिकटॉकर को जानते होंगे, अयान टिकटॉकर को जानते होंगे यार। आदि भाई फिर से चुपेड़े मार। इसको हम मसली कहते हैं, काला मसली। गाइस अभी सब कटी कटी कह रहे हैं और वैजान भाई जी नीचे लुक चुके हैं। वैजान भाई आप कोई शेर कहना चाहेंगे। भाई वैजान भाई गुस्सा हो चुके हैं। तो गाइस खाना आने के बाद आपसे मिलते हैं, तो तब तक के लिए तो गाइस ये सारे ना अभी खाना खा रहे हैं, आप देख सकते हैं गाइस। ये हादी भाई हैं, ये वजदान भाई हैं, ये जरान भाई है व्लॉगर, और ये ऑन भाई है, ये मेरी कज़न फातिमा है। तो अभी ये सब खाना खा रहे हैं और मैं ऑन भाई थोड़ी सी स्माइल देखो भाई। ये रोटी खाना खा के बहुत खुश हो रही है। इधर हादी साहब को, हादी भाई को देखो। हनी सिंह भैया ऐसे होता है। हादी भाई करे यो हनी सिंह। जरान भाई पानी डाल रहे हैं, आप देख सकते हैं। ये जरान भाई का पानी मुंह में। भाई देखे हादी भाई ढक्कन दे रहे कैसे, और खाना करके खा रहे। ये देखे ये इधर फातिमा मैडम का देखती है। मैं फातिमा कमला मैडम इनका नाम सबने रखा है। ये हादी भाई, ये जरान भाई, ये वजदान भाई दिखाए आप क्या खा रहे हैं। ये खा रहे हैं चेस्ट पीस। तो गाइस हादी भाई भी भाग चुके हैं, पता नहीं किधर गए। लेकिन अभी हम लोगों ने प्लान बनाया कि टिक्के शिक्के खाएंगे, पता नहीं किधर शार्ट हो गए। तो अभी हम लोग ने क्या किया है, तो हम लोग टिक्के शिक्के मंगवा रहे हैं, अफगानी रोटी मंगवा रहे हैं और बहुत कुछ मंगवा रहे हैं। और वजदान भाई भी साथ ही है, और वहाज भाई भी। और आपको 2